हेलो फ्रेंड्स, लेट्स बिगिन विद नेक्स्ट चैप्टर, दैट इज चैप्टर नंबर 4, सप्लाई एनालिसिस। सो स्टूडेंट्स, वी आर डन विद चैप्टर नंबर 1, वी आर डन विद सेकंड चैप्टर एंड चैप्टर नंबर 3, ए एंड 3 बी इज आल्सो ओवर। नाउ कमिंग टू द फोर्थ चैप्टर, दैट इज सप्लाई एनालिसिस। नाउ स्टूडेंट्स, व्हेनेवर यू स्टडी सप्लाई और व्हेनेवर यू टॉक अबाउट सप्लाई, यू शुड ऑलवेज थिंक फ्रॉम प्रोड्यूसर्स पॉइंट ऑफ व्यू। Consider yourself as a producer, shopkeeper, manufacturer, seller, and accordingly you need to understand. So supply analysis. Now let's understand what is the meaning of the word supply. Now supply is anything which is offered for sale in the market. Anything seller is offering to a customer for sale, that product has supply. Like say example, if I offer this calculator, if I say the price of this calculator is 150 rupees, you can see, you can check, if you wish you can buy. See, I am offering to a buyer. Now it is up to him or her whether he wants to buy or not. So whatever seller is offering at a given price, at a point of time, then it is called as what? Supply. Now students, supply is again a relative concept, also a flow concept. Both demand and supply are flow concept. Supply is also a relative concept related to two things. Which two things? Price and time. Again, the most important factor is price. What is the relation between price and supply? Price, and again you will use the language quantity supply. Whenever you talk about price and supply, use the language quantity supply. So what I will say, higher the price, higher the quantity supply, lower the price, lower the quantity supply. Direct relation. Because a seller will be encouraged to sell more, supply more at higher price, and supply less at lower price. So if the price of the commodity increases, price of the commodity increases, he will be very happy to supply more. Now students, whether buyer will buy or not, that is not our lookout. What seller behavior? What is the seller's behavior? That you have to see. And supply does not mean product sold. Please remember, supply ka matlab product sell ho gaya hai. Nahi hota hai. Supply is nothing but anything which is offered for sale. Anything which is offered for sale in the market at a given price at a point of time. Agar seller koi bhi commodity market mein bech raha hai, koshish kar raha hai sell karne ka, offer kar raha hai ki I want to sell this, then it is called as supply. Producer ke point of view se sochna students. So yahan pe relation kya hai? Direct hai. Dekho, price increases 10, 20, 30, 40. Quantity also increases 100, 200, 300, 400. So relation is direct, and direct relation will give you which slope? Upward sloping supply curve. It slopes upwards from left to right. It slopes upwards from left to right. A demand curve slopes downwards from left to right. Supply curve slopes upwards from left to right. Demand curve downward, negative. Supply curve upward, positive. ओके और एक इंपॉर्टेंट चीज याद रखना, इफ यू वांट टू सप्लाई एनीथिंग, ध्यान से सुनो, इफ यू वांट टू सप्लाई, अगर मार्केट में अगर आपको कोई भी प्रोडक्ट या सर्विस ऑफर करना है, तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा? प्रोडक्शन. प्रोडक्शन का मतलब होता है कन्वर्टिंग इनपुट्स इनटू आउटपुट्स. रॉ मटेरियल को फिनिश गुड्स में कन्वर्ट करना पड़ेगा, फाइनल गुड्स में कन्वर्ट करना पड़ेगा. तो प्रोडक्शन आपको अल्टीमेटली क्या देगा? आउटपुट देगा. आउटपुट से आपको क्या मिलेगा? स्टॉक मिलेगा. स्टॉक गोडाउन में होता है ना, वेयरहाउस में. एंड स्टॉक विल गिव यू सप्लाई. स्टॉक विल गिव यू सप्लाई. सो प्लीज रिमेंबर, स्टॉक इज एनीथिंग विच इज अवेलेबल विद द सेलर फॉर सेल. क्या बोला? स्टॉक इज एनीथिंग विच इज अवेलेबल विद सेलर फॉर सेल. एनीथिंग विच इज ऑफर्ड सप्लाई. वापस डिफरेंस क्या है? एनीथिंग विच इज अवेलेबल विद द सेलर फॉर सेल,
वेयरहाउस में रखा है, गोडाउन में रखा है, बॉक्स भर भर के, कार्टन्स भर भर के रखा है, स्टॉक, इन्वेंट्री, उसमें से मैं जो भी मार्केट में ऑफर करूंगा बिकम्स सप्लाई. सो स्टॉक कैन एक्सीड सप्लाई बट सप्लाई कैन नॉट एक्सीड स्टॉक. फिर से क्या, स्टॉक कैन एक्सीड सप्लाई. जैसे कि मेरे पास 200 क्वांटिटी गोडाउन में पड़ा हुआ है, शर्ट्स टी शर्ट्स का कितना क्वांटिटी है, 200 क्वांटिटी स्टॉक है. इसमें से क्या मैं मार्केट में 150 क्वांटिटी ऑफर कर सकता है? बिल्कुल कर सकता है. तो 150 बन गया क्या सप्लाई, और जो 50 है अभी भी गोडाउन में, दैट इज योर स्टॉक. सो आउट ऑफ 200, 150 वॉज ऑफर्ड फॉर सेल, 150 इज सप्लाई, बट द रिमेनिंग 50 इज स्टिल केप्ट इन द गोडाउन और अ वेयर हाउस, दैट इज योर स्टॉक. सो सप्लाई स्टॉक से ज्यादा नहीं हो सकता. मेरे पास है 200 क्वांटिटी, कैन आई ऑफर 250, कैन आई ऑफर 500? नॉट पॉसिबल. सो स्टॉक कैन एक्सीड सप्लाई, सप्लाई कैन नॉट एक्सीड स्टॉक. बट प्लीज याद रखो, इन केस ऑफ पेरिशेबल गुड्स स्टॉक एंड सप्लाई मे बी सेम, मे बी इक्वल, क्योंकि फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, फ्लावर्स, स्वीट्स, एग्स, मीट, जितना हमारे पास स्टॉक है वो पूरा का पूरा हम ऑफर कर देते हैं ताकि जितना हो सके उतना सेल हो जाए, क्योंकि वो खराब हो जाएंगे, पेरिशेबल है. सो बेसिक अंडरस्टैंडिंग मैंने आपको दे दिया है. देखो, सप्लाई इज डिफरेंट फ्रॉम स्टॉक, स्टॉक इज अ सोर्स ऑफ सप्लाई, सप्लाई स्टॉक में से होगा. It is a potential supply while supply is a part of stock which is offered for sale. Which is offered for sale. So whatever is produced, available with the seller, kept in the warehouse or a godown, stock. उसमें से आपने market में कुछ offer किया, supply. चलो आगे बढ़ो. ये देखो market supply क्या बोलता है. प्राइस इंक्रीज हो रहा है, सेलर ए का सप्लाई भी इंक्रीज हो रहा है, सेलर बी का सप्लाई भी इंक्रीज हो रहा है, सेलर सी का सप्लाई भी इंक्रीज हो रहा है. टोटल सप्लाई आल्सो इंक्रीजेस. तो डायरेक्ट रिलेशन है, अगेन डायरेक्ट रिलेशन विल गिव यू विथ स्लोप, अपवर्ड स्लोपिंग सप्लाई कर्व, विच स्लोप्स अपवर्ड्स फ्रॉम लेफ्ट टू राइट. सो व्हेन All producers selling different quantities of a commodity at different price at a point of time. It's called as market supply. Wapis. All producers selling different quantity of a commodity at a different price at a point of time. Individual supply mein ek producer, ek seller. Market supply mein all producers, all sellers. चलो, चूज अ डायरेक्ट रिलेशनशिप बिटवीन प्राइस एंड क्वांटिटी सप्लाइड, बिकॉज प्राइस इंक्रीज होगा, क्वांटिटी सप्लाई भी इंक्रीज होगा, डायरेक्ट रिलेशन है, अपवर्ड स्लोपिंग कर्व होगा. आ जाते हैं डिटरमिनेंट्स ऑफ सप्लाई, दैट इज फैक्टर्स अफेक्टिंग सप्लाई. तो प्राइस तो हमने अभी सीखा, हायर द प्राइस हायर द क्वांटिटी सप्लाई, लोअर द प्राइस लोअर द क्वांटिटी सप्लाई. सेकेंड है अवेलेबिलिटी ऑफ इनपुट, इनपुट मतलब रॉ मटेरियल, वो सारी चीजें, लेबर. सो इफ देयर इज इनफ अवेलेबिलिटी ऑफ इनपुट, इफ देयर इज प्रॉपर अवेलेबिलिटी ऑफ इनपुट, सरप्लस अवेलेबिलिटी ऑफ इनपुट, कैन आई से मोर प्रोडक्शन कैन टेक प्लेस. इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई प्रॉपर है, फ्यूल अवेलेबल है, रॉ मटेरियल अवेलेबल है, लेबरर्स आर अवेलेबल, इफ फैक्टर्स ऑफ प्रोडक्शन आर अवेलेबल, मोर आउटपुट, मोर प्रोडक्शन. नेक्स्ट है कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन. कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन मतलब लैंड को रेंट देना पड़ेगा, लेबर को वेजेस देना पड़ेगा, कैपिटल को इंटरेस्ट देना पड़ेगा, रॉ मटेरियल कॉस्ट, मार्केटिंग एक्सपेंस, एडवर्टाइजमेंट एक्सपेंस, ये कॉस्ट है. सो कैन आई से एज अ प्रोड्यूसर वी ऑलवेज वॉन्ट दैट अवर कॉस्ट शुड बी लेस सो दैट वी कैन मैक्सिमाइज अवर प्रॉफिट. सो लोअर द कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, supplier will be happy to produce more, supply more. Higher the cost of production, uska profit kam ho jayega, he will be discouraged to produce more. Simple yaad rakho, higher the cost of production, lower the supply, lower the cost of production, higher the supply. Because koi bhi entrepreneur, koi bhi seller, koi bhi producer hamesha chahega ki uska kharcha
कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन कम हो सो दैट ही कैन मैक्सिमाइज प्रॉफिट. नेक्स्ट है नेचर ऑफ मार्केट. मोनोपोली है, अगर मोनोपोली मार्केट सिंगल सेलर सो सप्लाई विल बी लेस क्योंकि वो अकेला है. बट इफ देयर इज अ कॉम्पिटिशन 5, 7, 8, 10 सेलर्स इन द मार्केट, कैन आई से टूगेदर दे कैन सप्लाई मोर, टूगेदर दे कैन ऑफर मोर गुड्स एंड सर्विसेज इन द मार्केट टूगेदर. हाँ, तो एक तरफ है सिंगल सेलर मोनोपोली, एक तरफ है मैनी सेलर्स कॉम्पिटिशन. सो दिस कॉम्पिटिटिव मार्केट विल बी इन अ पोजिशन टू सप्लाई मोर, मोनोपोली मार्केट सप्लाई विल बी लेस क्योंकि वो अकेला है. अब ये मत सोचना सर मोनोपोली है तो सारे बायर्स उसके पास ही जाएंगे. डोंट थिंक फ्रॉम बायर्स पॉइंट ऑफ व्यू. टेक्नोलॉजी, नाउ व्हाट इज दिस टेक्नोलॉजी. अब मेरे को ये बताओ, प्रोड्यूसर वांट्स लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के आउटडेटेड टेक्नोलॉजी, एडवांस टेक्नोलॉजी के ओल्ड टेक्नोलॉजी, एडवांस्ड लेटेस्ट. सो कैन आई से लेटेस्ट टेक्नोलॉजी मोर विल बी द आउटपुट, मोर प्रोडक्शन, वर्क विल बी डन फास्ट, सप्लाई विल बी मोर. सो कम टाइम में वो ज्यादा प्रोडक्शन कर पाएगा बिकॉज ही इज यूजिंग लेटेस्ट मशीन्स, लेटेस्ट टेक्नोलॉजी. सो बेटर द टेक्नोलॉजी और एडवांस्ड टेक्नोलॉजी, मोर आउटपुट, मोर सप्लाई. आउटडेटेड टेक्नोलॉजी, लेस आउटपुट, लेस सप्लाई. नेक्स्ट है एक्सपोर्ट एंड इम्पोर्ट. एक्सपोर्ट मतलब गुड्स इंडिया में प्रोड्यूस हुआ है और दूसरे कंट्री में सेल हुआ है. सो इफ इंडिया इज एक्सपोर्टिंग मोर, इफ इंडिया इज एक्सपोर्टिंग मोर, कैन आई से डोमेस्टिक सप्लाई विल रिड्यूस. ए इंडिया में हमने गुड्स प्रोड्यूस किया और मेजॉरिटी वो सारे गुड्स दूसरे कंट्री में, दुबई, अबू धाबी, यूके, यूएस में सेल हो गए, एक्सपोर्ट हो गए, तो विद इन कंट्री गुड्स का अवेलेबिलिटी कम हो गया, सप्लाई कम हो गया. बट इफ वी इम्पोर्ट, गुड्स आर कमिंग इन अवर कंट्री फ्रॉम अब्रॉड, गुड्स आर कमिंग इन अवर कंट्री फ्रॉम अब्रॉड, डोमेस्टिक सप्लाई विल इंक्रीज. बट स्टूडेंट्स, एक्सपोर्ट्स शुड बी मोर देन इम्पोर्ट्स, इन जनरल सेंस बोल रहा हूं. फिर है गवर्नमेंट पॉलिसी. फेवरेबल हुआ तो प्रोड्यूसर विल बी हैप्पी टू प्रोड्यूस मोर, सप्लाई विल इंक्रीज. अनफेवरेबल, ही विल बी डिस्करेज्ड, ही विल सप्लाई लेस. तो गवर्नमेंट पॉलिसी में दो चीज, एक होता है टैक्स, दूसरा होता है सब्सिडी. इफ गवर्नमेंट इज इंक्रीजिंग द टैक्स, सप्लाई विल फॉल. इफ गवर्नमेंट इज रिड्यूसिंग द टैक्स, सप्लाई विल इंक्रीज. बिकॉज प्रोड्यूसर कब खुश होएगा, जब टैक्स कम होएगा. सो ही विल प्रोड्यूस मोर, आउटपुट विल बी मोर, सप्लाई विल बी मोर. बट अगर गवर्नमेंट ने सब्सिडी इंक्रीज किया, सब्सिडी इज अ हेल्प, ग्रांट, सपोर्ट गिवन बाय गवर्नमेंट टू प्रोड्यूसर और फार्मर्स. सो हायर द सब्सिडी, हायर द सप्लाई, एंड लोअर द सब्सिडी, लोअर द सप्लाई. सो टैक्स एंड सप्लाई का इनवर्स रिलेशन है, सब्सिडी एंड सप्लाई का डायरेक्ट रिलेशन है. फिर है साइज ऑफ द मार्केट. इफ साइज ऑफ द मार्केट इज बिग, लार्ज स्केल प्रोडक्शन, हायर सप्लाई. स्मॉल स्केल प्रोडक्शन, लेस क्वांटिटी विल बी प्रोड्यूस्ड, लोअर विल बी द सप्लाई. ये थे डिटरमिनेंट्स. आ जाओ लॉ ऑफ सप्लाई पे. अगेन कॉन्सेप्ट इज गिवन बाई एल्फ्रेड मार्शल. Principles of Economics is the name of his book, 1890, that everything remains same. There is a direct relationship between price and supply. Higher the price, lower the quantity. Higher the price, higher the quantity, supply and vice versa. So relationship direct hai, aap dekh sakte ho. That's why the curve is upward sloping. We have already seen. Assumptions, जितने भी फैक्टर्स हमने किए अभी, डिटर्मिनेंट्स, उसके पहले क्या लगा दोगे? नो चेंज. सो नो चेंज इन सेल्फ कंजम्पशन, नो चेंज इन टेक्नोलॉजी, नो चेंज इन ट्रांसपोर्ट कॉस्ट, वेदर कंडीशन, नो चेंज इन गवर्नमेंट पॉलिसी, नो चेंज इन फ्यूचर एक्सपेक्टेशन. ऑल अदर फैक्टर्स, लॉ ऑफ सप्लाई विल बी सक्सेसफुल व्हेन ऑल अदर फैक्टर्स विल रिमेन कॉन्स्टेंट एक्सेप्ट प्राइस. नोट डाउन करो, प्लीज मेक अ नोट. When I say other things being constant, higher quantity, क्या बोला? Statement क्या बोलता है? Law का?
other things being constant, अदर थिंग्स बीइंग कॉन्स्टेंट को हम लोग सेट्रस पैरिबस भी बोलेंगे. इट्स अ वन वर्ड गिवन टू अदर थिंग्स बीइंग कॉन्स्टेंट, सेट्रस पैरिबस. सो अदर थिंग्स बीइंग कॉन्स्टेंट, हायर क्वांटिटी विल बी सप्लाइड एट higher price and lower quantity will be supplied at lower price. Direct relation, higher quantity will be supplied at higher price and lower quantity will be supplied at lower price. बट प्लीज़ याद रखना, अदर थिंग्स बीइंग कॉन्स्टेंट में प्राइस नहीं आएगा. प्राइस ऑफ अ कमोडिटी विल नॉट कम, ऑल अदर फैक्टर्स विल कम. प्राइस इज अ वेरिएबल फैक्टर, एक्सेप्ट प्राइस ऑल अदर फैक्टर्स विल रिमेन सेम. लेट्स कम टू एक्सेप्शंस. एक्सेप्शंस मीन्स दे विल गो अगेंस्ट द लॉ. सो एक्सेप्शनल सप्लाई कर्व विल बी डाउनवर्ड स्लोप. एक्सेप्शनल सप्लाई कर्व विल बी डाउनवर्ड स्लोप. अब जैसे कि फ्यूचर एक्सपेक्टेशन, फ्यूचर एक्सपेक्टेशन, यू आर अ सेलर, यू आर अ प्रोड्यूसर. से एग्जाम्पल, मैं गोल्ड के बिजनेस में हुआ, मैं ज्वेलर, तो मैं हमेशा कोशिश करूँगा जब गोल्ड का प्राइस ज़्यादा हो तब मैं ज़्यादा सेल करूँ, सप्लाई करूँ. सो इफ आई एक्सपेक्ट दैट गोल्ड प्राइस आर गोइंग टू राइज इन फ्यूचर, क्या बोला, फ्यूचर में गोल्ड का प्राइस बढ़ने वाला है, टूडे आई विल सप्लाई लेस, प्रेजेंट सप्लाई विल फॉल. देखो इनवर्स रिलेशन है. मैंने क्या न्यूज मिला मेरे को, मैंने क्या एक्सपेक्ट किया कि फ्यूचर में गोल्ड प्राइस बढ़ेगा, 15 दिन के बाद गोल्ड प्राइस बढ़ेगा, आफ्टर 1 मंथ गोल्ड प्राइस विल इंक्रीज, दैट टाइम आई विल सप्लाई मोर. सो टुडे माय सप्लाई फॉल्स, टुडे आई एम सप्लाइंग लेस, इनवर्स रिलेशन. नेक्स्ट है रेयर कलेक्शन, एंटिक्स. अब एंटिक्स जो म्यूजियम में होती है, गांधी जी का चश्मा, मोनालिजा पेंटिंग, ऑल दोज एक्सपेंसिव थिंग्स, सो दे आर रेयर. सो क्या बोलने का, इवन इफ द प्राइस इज मोर, सप्लाई कैन नॉट इंक्रीज बिकॉज दे आर लिमिटेड, लिमिटेड एडिशन. यू कैन नॉट बाय इन बल्क. मेरे को 25 पेंटिंग्स दे दो मोनालिजा आंटी का, नहीं होएगा. प्लीज अंडरस्टैंड. So even at higher price, supply will be less. Even at higher price, supply will be less. Next is savings. अब savings में कैसा होता है? There are many people who want fixed returns every month. कैसे example? I want to earn 100 rupees. Just an example. Per annum. फिक्स्ड एवरी ईयर मेरे अकाउंट में 100 rupees आना चाहिए. जस्ट एग्जाम्पल आई एम टेकिंग. सो आई डिसाइडेड टू इन्वेस्ट 1000 rupees. बैंक इज गिविंग मी 10%. तो 1000 का 10% कितना हुआ, 100 rupees. सो व्हेन बैंक वॉज गिविंग मी 10%, आई डिसाइडेड टू इन्वेस्ट 1000 एंड मुझे 100 rupees मिला. नाउ वॉट हैपेंड, बैंक ने बोला कि नाउ वी आर ऑफरिंग 20% इंटरेस्ट. ए बट आई वॉन्ट एवरी ईयर हाउ मच, मेरे को 100 ही चाहिए. आई डोंट वॉन्ट मोर, आई डोंट वॉन्ट लेस, आई वॉन्ट फिक्स्ड 100 rupees. बट नाउ बैंक इज ऑफरिंग हायर इंटरेस्ट, सो हाउ मच आई विल इन्वेस्ट इन ऑर्डर टू गेट 100 rupees. वेरी गुड, नाउ आई विल इन्वेस्ट हाउ मच, 500. 500 का 20% 100. Now bank is offering only 5% rate of interest next year, only 5%. Now I have to invest how much, 2000, then I will get 100. So what you are able to see, ye dekho yahan pe 1000 ka 500 ho gaya,
और 10 का 20 हो गया, यहाँ पे 500 का 2000 हुआ, 20 का 5 हो गया. व्हाट इज द रिलेशन? इनवर्स. दिस इज कॉल्ड ए सेविंग्स, इनवर्स रिलेशन, गोइंग अगेंस्ट द लॉ. फिर है सेल्फ कंजम्पशन, फिर है लेबर सप्लाई. लेबर सप्लाई इज बैकवर्ड बेंडिंग. आपने ऐसा एक डायग्राम किया होगा, ओ डब्ल्यू वेजेस, ओ एम नंबर ऑफ आवर्स. फिर वेजेस इंक्रीजेस, नंबर ऑफ आवर्स विल इंक्रीज. बट एक पॉइंट ऐसा आता है जब आपको ज़्यादा वेजेस चाहिए होते हैं, बट यू आर गोइंग टू वर्क लेस नंबर ऑफ आवर्स, बिकॉज नाउ यू वॉन्ट टू स्पेंड सम टाइम विथ फैमिली, सम लीजर एक्टिविटीज, रिक्रिएशन एक्टिविटी. और ये पॉइंट को आप ज्वाइन करोगे तो यू गेट बैकवर्ड बेंडिंग सप्लाई कर्व, बैकवर्ड बेंडिंग सप्लाई कर्व. सो इनिशियली सप्लाई ऑफ लेबर एंड नंबर ऑफ आवर्स का रिलेशन डायरेक्ट होता है, बट देन लेटर ऑन इट इज इनवर्स बैकवर्ड बेंडिंग सप्लाई कर्व. लेबर सप्लाई कर्व इज बैकवर्ड बेंडिंग, प्लीज याद रखो. फिर है पेरिशेबल गुड्स, एग्रीकल्चर गुड्स, कि इवन इफ यू आर रेडी टू पे मोर मनी फॉर पेरिशेबल गुड्स, बट अगर उसका प्रोडक्शन ही नहीं हुआ है या पेरिशेबल गुड्स खराब हो गए हैं, सो इवन एट द हायर प्राइस सप्लाई विल बी लेस. पटेटोज, ऑनियन, स्वीट्स, फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, फ्लावर्स फ्लड्स के वजह से या कुछ नेचुरल क्लैमिटी के वजह से खराब हो गए, स्पॉइल हो गए, रॉटन हो गए. बट आप अगर कहोगे कि नहीं, मैं ज़्यादा प्राइस देने को रेडी है, मुझे दो, अरे बट इट इज़ नॉट अवेलेबल, वो खराब हो चुके हैं बिकॉज ऑफ बैड वेदर कंडीशन. सो कैन आई से इवन एट द हायर प्राइस सप्लाई कैन नॉट बी इंक्रीज्ड, इट विल बी लेस. सो गोइंग अगेंस्ट द लॉ, अगेन डाउनवर्ड स्लोपिंग सप्लाई कर्व होगा. सो ये थे एक्सेप्शंस टू लॉ ऑफ सप्लाई. कमिंग टू नेक्स्ट, वेरिएशन इन सप्लाई. उसमें दो चीज़, एक्सपेंशन ऑफ सप्लाई एंड दूसरा है कॉन्ट्रैक्शन ऑफ सप्लाई. तो एक्सपेंशन एंड कॉन्ट्रैक्शन ऑफ सप्लाई, ये किसके वजह से होता है? व्हेन सप्लाई चेंजेस बिकॉज ऑफ प्राइस ओनली, नॉट बिकॉज ऑफ अदर फैक्टर्स. वापस लिख लो, लिख लो. व्हेन सप्लाई चेंजेस बिकॉज ऑफ प्राइस ओनली, नॉट बिकॉज ऑफ अदर फैक्टर्स. सो हायर क्वांटिटी इज सप्लाइड एट हायर प्राइस, एक्सपेंशन. लोअर क्वांटिटी इज सप्लाइड एट लोअर प्राइस, कॉन्ट्रैक्शन. लास्ट टाइम बोलूंगा मैं, हायर क्वांटिटी इज सप्लाइड एट हायर प्राइस, एक्सपेंशन इन सप्लाई. लोअर क्वांटिटी इज सप्लाइड एट लोअर प्राइस, कॉन्ट्रैक्शन इन सप्लाई. बट एक्सपेंशन कॉन्ट्रैक्शन, एक्सपेंशन कॉन्ट्रैक्शन आप कब कहोगे? जब चेंज होगा सिर्फ और सिर्फ किसके वजह से? प्राइस के वजह से. अदर फैक्टर्स विल रिमेन कॉन्स्टेंट. सो इसको हम लोग मूवमेंट अलोंग द सेम सप्लाई कर्व भी बोलते हैं. सो क्विकली अगर मैं आपको डायग्राम बताऊं, यह है आपका अपवर्ड स्लोपिंग सप्लाई, दिस इज योर ओरिजिनल क्वांटिटी, ओरिजिनल प्राइस. अब जब प्राइस इंक्रीज होगा तो क्वांटिटी सप्लाई एक्सपांड होगा, ओ क्यू हो जाएगा, ओ क्यू वन. जब प्राइस डिक्रीज होगा तो क्वांटिटी सप्लाई विल फॉल, ओ क्यू बन जाएगा, ओ क्यू टू. सो यू गेट अपवर्ड स्लोपिंग स्ट्रेट लाइन सप्लाई कर्व, डायरेक्ट रिलेशन है. सो ए बी सी, तो ए टू बी इज एक्सपेंशन, ए टू सी इज कॉन्ट्रैक्शन. ए टू सी इज व्हाट? कॉन्ट्रैक्शन. सो ये जो पार्ट है ए टू बी इज एक्सपेंशन, और ये जो पार्ट है ये है कॉन्ट्रैक्शन. सो कहना से एक्सपेंशन कॉन्ट्रैक्शन दोनों सेम कर्व में दिखाई दे रहा है, दैट्स व्हाई इट इज कॉल्ड एज मूवमेंट अलोंग द सेम सप्लाई कर्व. और ये किसके वजह से हो रहा है? सिर्फ और सिर्फ प्राइस के वजह से. अदर फैक्टर्स विल रिमेन कॉन्स्टेंट. तो दोनों डायग्राम मैंने आपको बता दिया है, एंड नाउ चेंज इन सप्लाई. चेंज इन सप्लाई में दो चीज हम लोग करेंगे, क्या? इंक्रीज इन सप्लाई एंड डिक्रीज इन सप्लाई.
बट इंक्रीज एंड डिक्रीज इन सप्लाई होगा अदर फैक्टर्स की वजह से, नॉट बिकॉज ऑफ प्राइस. यहाँ पे प्राइस कॉन्स्टेंट रहेगा, अदर फैक्टर्स टेक्नोलॉजी, कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन, वेदर कंडीशंस, ये सारे अदर फैक्टर्स विल बी रिस्पॉन्सिबल. सो बिकॉज ऑफ एडवांस टेक्नोलॉजी सप्लाई इंक्रीजेस, हायर द कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन सप्लाई डिक्रीजेस, प्राइस नहीं आएगा, प्राइस विल रिमेन कॉन्स्टेंट. इंक्रीज डिक्रीज विल हैपन बिकॉज ऑफ अदर फैक्टर्स. सो यहाँ पे कर्व शिफ्ट होने वाले हैं. तो यहाँ पे कर्व इंक्रीज डिक्रीज में क्या होगा, शिफ्ट होगा. ये ओ क्यू आपका ओरिजिनल क्वांटिटी है, क्वांटिटी सप्लाई, ये है ओरिजिनल प्राइस और ये है आपका ओरिजिनल सप्लाई कर्व. अब नाउ बिकॉज ऑफ अदर फैक्टर्स, बेटर टेक्नोलॉजी, बेटर वेदर कंडीशन, ओ क्यू हो गया ओ क्यू वन, क्वान्टिटी बढ़ गया, तो सप्लाई कर्व आपका राइट में शिफ्ट हो गया, S1 हो गया. इंक्रीज इन सप्लाई राइटवर्ड शिफ्ट, क्या इंक्रीज इन सप्लाई राइटवर्ड शिफ्ट, बट ड्यू टू बैड वेदर कंडीशन इंक्रीज इन कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन सप्लाई डिक्रीजेस, कम हो गया. तो आपका ये कर्व लेफ्ट में शिफ्ट हो गया, S2. सो इंक्रीज इन सप्लाई राइटवर्ड शिफ्ट, डिक्रीज इन सप्लाई लेफ्टवर्ड शिफ्ट. अपवर्ड डाउनवर्ड नहीं बोलने का, राइटवर्ड लेफ्टवर्ड शुड बी द लैंग्वेज. राइटवर्ड शिफ्ट इंक्रीज इन सप्लाई, लेफ्टवर्ड शिफ्ट डिक्रीज इन सप्लाई, बट राइटवर्ड लेफ्टवर्ड इज हैपनिंग बिकॉज ऑफ अदर फैक्टर्स, नॉट बिकॉज ऑफ प्राइस. ये देखो प्राइस रिमेन्स सेम, प्राइस रिमेन्स कॉन्स्टेंट. आई होप द कॉन्सेप्ट इज वेरी क्लियर. सो एक्सपेंशन कॉन्ट्रेक्शन इज बिकॉज ऑफ प्राइस मूवमेंट अलॉन्ग द सेम सप्लाई कर्व, एंड इंक्रीज डिक्रीज इन सप्लाई इज बिकॉज ऑफ अदर फैक्टर्स. यहाँ पे कर्व इज गोइंग टू शिफ्ट. ओके सो ये हो चुका है, आ जाते हैं टाइप्स ऑफ कॉस्ट. टाइप्स ऑफ कॉस्ट में तीन बताऊंगा, टोटल कॉस्ट. तो टोटल कॉस्ट का फॉर्मूला क्या है, टोटल कॉस्ट इज इक्वल्स टू टोटल फिक्स्ड कॉस्ट प्लस टोटल वेरिएबल कॉस्ट. टोटल फिक्स्ड कॉस्ट प्लस टोटल वेरिएबल कॉस्ट, टोटल खर्चा. अब टोटल फिक्स्ड कॉस्ट क्या होता है, जो आउटपुट के ऊपर डिपेंडेंट नहीं है, जो हमेशा फिक्स्ड रहेगा. क्या आप ज़्यादा प्रोडक्शन करो, प्रोडक्शन कम करो या प्रोडक्शन ना करो, बिजनेस बंद भी कर दोगे तो भी फिक्स्ड कॉस्ट आपका चालू रहेगा, बीच में से बंद करोगे तो. जैसे कि रेंट, मैंने ये प्रीमाइसेस रेंट पे लिया, 20,000 rupees इज द रेंट एंड 11 months का एग्रीमेंट किया लैंडलॉर्ड से. सो कैन आई से एवरी मंथ आई एम सपोज टू पे 20,000 सपोज अगर 2-3 months के बाद मैंने ये अपना काम बंद कर दिया, रेंट तो पे करना पड़ेगा, दैट रिमेन्स फिक्स्ड. मोमेंट आई टेक अ लोन फ्रॉम द बैंक फॉर 1 year, कैन आई से एवरी मंथ आई एम सपोज टू पे EMI, इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा, वो तो फिक्स है, पे करना ही पड़ेगा. आपका बिजनेस प्रॉफिट में है, लॉस में है कि वाइंड अप हो चुका है, यू हैव टू पे इंटरेस्ट ऑन योर लोन. प्रॉपर्टी टैक्स देना पड़ेगा, डेप्रिसिएशन कैलकुलेट करना पड़ेगा, वॉचमैन को सैलरी देना पड़ेगा, वॉचमैन बिकम्स अ फिक्स्ड कंपोनेंट बिकॉज सेफ्टी इज इंपॉर्टेंट, तो हम वॉचमैन रखेंगे अपने प्रीमाइसेस के लिए. सैलरी गिवन टू अ परमानेंट एम्प्लॉय, फिक्स्ड कॉस्ट परमानेंट. सो इसमें आप ऐसा लिख सकते हो, रेंट आ गया, फिर इंटरेस्ट ऑन लोन, डेप्रिसिएशन, ये सारे फिक्स्ड कॉस्ट है जो आउटपुट के हिसाब से चेंज नहीं होते, इट रिमेन्स कॉन्स्टेंट. बट टोटल वेरिएबल कॉस्ट, वेरिएबल मतलब विच चेंजेस, जैसे कि रॉ मटेरियल, मार्केटिंग एक्सपेंस, फिर लेबरर को वेजेस दिया, ज़्यादा लेबरर्स रखूँगा तो ज़्यादा वेजेस, कम तो कम, ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी यूज़ करूँगा तो ज़्यादा बिल आएगा, कम यूज़ करूँगा तो कम, मोर रॉ मटेरियल मोर एक्सपेंस, लेस रॉ मटेरियल लेस एक्सपेंस. सो वेरिएबल कॉस्ट चेंजेस विद आउटपुट, डिपेंडेंट ऑन आउटपुट. वेरिएबल कॉस्ट कैन बिकम जीरो, फिक्स्ड कॉस्ट कैन नेवर बिकम जीरो.
fixed cost is not dependent on output, exactly opposite. So total fixed cost plus total variable cost आपको क्या देगा? Total cost देगा. क्या देगा आपको? Total cost. तो ये total cost हो गया. उसके बाद मैं आपको बता देता हूँ average cost AC. तो इसका formula है average cost is equals to total cost upon quantity. Total cost upon quantity. अब जैसे कि से एग्जाम्पल, जितना भी मेरा टोटल कॉस्ट है, से एग्जाम्पल 1000 rupees इज माई टोटल कॉस्ट डिवाइडेड बाय क्वांटिटी, तो मेरे को पता चलेगा पर यूनिट कितना खर्चा हुआ. 10 क्वांटिटी बनाया और 10 क्वांटिटी बनाने का खर्चा है 1000, तो 1000 डिवाइडेड बाय 10 करोगे तो 100 इज योर एवरेज कॉस्ट. 100 इज योर एवरेज कॉस्ट के पर यूनिट प्रोडक्ट जो मैं बना रहा हूँ, पर यूनिट उसका खर्चा कितना, दैट इज योर एवरेज कॉस्ट. नेक्स्ट इज मार्जिनल कॉस्ट. दैट इज एमसी. सो एडिशनल कॉस्ट इनकर्ड फॉर प्रोड्यूसिंग 1 additional unit ऑफ द कमोडिटी. क्या बोला? एडिशनल कॉस्ट इनकर्ड by a producer for producing 1 additional unit of the commodity. Marginal cost is an addition made to total cost. Please write, marginal cost is an addition made to total cost. So iska formula MCN is equals to TCN minus TCN minus 1. Humne utility mein MUN likha tha, to U nikal ke C kar do. Or you can use this formula, MC is equals to change in TC upon change in quantity. Delta TC upon delta quantity gives you marginal cost. So, अगर एक शर्ट बनाने का कॉस्ट है 200 rupees, मैंने और एक शर्ट बनाया तो दोनों शर्ट 280 rupees में बन गए. एक शर्ट बनाऊंगा तो 200 का कॉस्ट है और एक बनाऊंगा, मतलब दो शर्ट बनाऊंगा तो 280 में बन जाएगा दोनों. Both will be produced at what cost? 280. So, सेकेंड यूनिट बनाने का कितना एक्स्ट्रा मुझे देना पड़ा? 80 देना पड़ा. 80 इज योर मार्जिनल कॉस्ट. 80 इज योर मार्जिनल कॉस्ट, प्लीज याद रखना. सो एडिशनल कॉस्ट इनकर्ड फॉर प्रोड्यूसिंग 1 additional unit ऑफ द कमोडिटी. सो 3 types के कॉस्ट भी हमने देख लिए, टोटल कॉस्ट, टोटल फिक्स्ड कॉस्ट प्लस टोटल वेरिएबल कॉस्ट. याद रखना, फिक्स्ड कॉस्ट नॉट डिपेंडेंट ऑन आउटपुट, इट कैन नॉट बिकम जीरो. It will always remain positive. You produce more, you produce less, you don't produce, fixed cost will remain constant. Rent. Variable cost changes with output. वो zero भी हो सकता है. तुम production बंद कर देगा तो variable cost zero. तुम ज़्यादा produce करेगा, variable cost बढ़ेगा. कम तो कम. So it fluctuates with output. You add both, total fixed cost plus total variable cost will give you total cost. Then average total cost upon quantity. मार्जिनल चेंज इन टोटल कॉस्ट अपॉन चेंज इन क्वांटिटी. ये देखो 280 माइनस 200 मेरे को चेंज इन टीसी मिला और 2 माइनस 1 चेंज इन क्वांटिटी मिला. दोनों को डिवाइड करूंगा तो मेरे को मिला 80. सो ये हमारा खत्म हुआ. अभी रेवेन्यू देख लेते हैं. ये कॉस्ट था, सेम वैसा रेवेन्यू. स्टूडेंट्स कॉस्ट इज नथिंग बट इट्स अ मनी विच इज गोइंग आउट ऑफ द पॉकेट. अगर आपको कुछ भी प्रोड्यूस करना है, बिजनेस करना है, बिजनेस को रन करना है, देन यू नीड टू इनकर कॉस्ट. अ रैशनल एंटरप्रेन्योर, अ स्मार्ट एंटरप्रेन्योर विल ऑलवेज ट्राई टू मिनिमाइज द कॉस्ट सो दैट ही कैन मैक्सिमाइज द प्रॉफिट. अब बात करेंगे रेवेन्यू. रेवेन्यू मीन्स मनी कमिंग टू द बिजनेस, इनकम ऑफ द बिजनेस. रेवेन्यू प्रॉफिट नहीं होता है. सो फर्स्ट टोटल रेवेन्यू, दैट इज TR. फॉर्मूला क्या है? प्राइस इनटू क्वांटिटी. प्राइस इनटू क्वांटिटी. से एग्जांपल, आई एम अ सेलर, मैंने 200 रुपीस में 5 क्वांटिटी
₹200 में पांच क्वांटिटी कैलकुलेटर सेल किया। स्टूडेंट्स आप लोग सोचोगे सर तो कैलकुलेटर के पीछे पड़ चुके हैं। यस, सो 200 इज अ प्राइस ऑफ वन कैलकुलेटर एंड मैंने पांच क्वांटिटी सेल किया तो मैंने कितना रेवेन्यू अर्न किया माय डियर स्टूडेंट्स? वाओ, 1000 बिकम्स टोटल रेवेन्यू। सो आफ्टर सेलिंग 5 यूनिट्स ऑफ दिस कैलकुलेटर, प्राइस ऑफ ईच कैलकुलेटर वॉज 200। सो 200 × 5 टोटल मेरे शॉप में कितना पैसा आया? 1000 रुपीज आया। 1000 इज टोटल रेवेन्यू। सेकेंड है एवरेज रेवेन्यू, दैट इज AR। एक यूनिट सेल करके मैंने कितना कमाया? तो AR इज इक्वल्स टू TR अपॉन क्वांटिटी। AR × TR upon quantity, सो 1000 / 5 तो मुझे मिलेगा 200। सो प्लीज़ याद रखना, एवरेज रेवेन्यू इज नथिंग बट वॉट? प्राइस। एवरेज रेवेन्यू इज नथिंग बट प्राइस। ये रहा देखो, इज नथिंग बट प्राइस। सो टोटल रेवेन्यू अपॉन क्वांटिटी गिव्स यू एवरेज रेवेन्यू। एक यूनिट सेल करके मुझे कितना रेवेन्यू मिला? दैट इज एवरेज रेवेन्यू। चलो थर्ड, तुम लोग बोलोगे फटाफट क्या आएगा? मार्जिनल रेवेन्यू, MR। तुम क्या बोलेंगे? MR इज इक्वल्स टू TRN माइनस TRN माइनस 1। सो एडिशनल रेवेन्यू अर्नड बाय सेलिंग वन एडिशनल यूनिट ऑफ द कमोडिटी। क्या क्या? एडिशनल रेवेन्यू अर्नड बाय सेलिंग वन एडिशनल यूनिट ऑफ द कमोडिटी। एक जीन्स है ना, जीन्स होता ना, एक जीन्स मैंने से एग्जांपल 1000 रुपीज में सेल किया। एक और जीन्स मैंने सेल किया, वन मोर जीन्स, तो टोटल कितना बेचा? दो। सो दोनों जीन्स मैंने 1800 में दे दिया। इफ आई सेल वन जीन्स 1000 आई विल गेट, इफ आई सेल टू आई विल गेट 1800। सो सेकेंड जो पैर ऑफ जीन्स था, सेकेंड क्वांटिटी, उसके ऊपर मुझे कितना रेवेन्यू मिला? 800 इज योर, 800 इज योर मार्जिनल रेवेन्यू। सो रेवेन्यू अर्नड, बिकॉज सेलर हमेशा क्या करेगा, इफ़ यू बाय मोर ही विल ट्राई टू रिड्यूस द प्राइस। अब ज़्यादा क्वांटिटी लोगे तो वो प्राइस कम कर सकता है। एक लोगे तो 1000, दो लोगे तो 1800। तो सेकेंड जीन्स पे उसको कितना एक्स्ट्रा मिला? 800 रुपीज एक्स्ट्रा मिला, दैट इज मार्जिनल रेवेन्यू। इसका सेकेंड फॉर्मूला भी याद करना, MR इज इक्वल्स टू चेंज इन TR अपॉन चेंज इन क्वांटिटी। So additional revenue earned by selling one additional unit of the commodity, it is an addition made to total revenue. क्या क्या? Marginal revenue is an addition made to total revenue. So TR, price into quantity, AR, TR upon quantity, MR, delta TR upon delta quantity. So revenue मतलब money coming into the business, cost मतलब money going out of the business. Both are very, very important for any business. So students, here we complete chapter number 4, that is supply. So I will see you in next chapter, that is chapter number 5. Thank you.